करीना कपूर। कौन सी है करीना? हाँ ये चलो दिखाएंगे दिखाएंगे। गाना लो, हाँ बजाओ ताल से। तो करीना कपूर तुम्हारा भांगड़ा होगा कहीं कायदे। करीना कपूर किधर भांगड़ा करती ये है? भांगड़ा करेगी। सलमान से अच्छा है। वीडियो शूटिंग है यार। वीडियो नहीं ना ले रहा है ना, वीडियो ले रहा है ना। आप जरा एक पैर के ठुमका लगा लो कायदे के साथ। नाच नगीना वाला। शादी वाला बता दो। किसकी शादी का? दोनों की। सबकी शादी। सबकी शादी में दुल्हन कैसे देखती हैं? और शादी में देवर के भाभी नाचती कैसे हैं? मंडप में फोटो कैसे होता है लड़की लड़के का? आप लोग ये लोग बॉर्डर पे कैसे पाकिस्तान से गोली चलाओगे जमकर खूब ऐसे? ये पाकिस्तानी है। डरो मत तो काटता है। अरे गोली है उसमें असली। चला मैदान में क्यों चला जाता पैसे? उसमें असली गोली है उसमें। आप लोग भाई कायदे के साथ जरा दबंग बन जाओ। सलमान खान दबंग बनो, दबंग तू। 1 2 3 स्टार्ट। यस डिप्स मार रहा है। और जरा जंपिंग कर लो अक्षय कुमार के तरह। एक और एक जंपिंग और करो। नमस्ते करो। जो पैसा देंगे उनको 10 रुपए तो कैसे सर झुका के आशीर्वाद दो। जाइए पहले सब साहब लोग से ले लो। ये पैसा लेगा? लेगा ये ले लो। जाओ इधर ये ले भाई। आंटी दो आंटी। इधर इधर। और उधर चले जाओ। देखो बिटिया दे रही ले लो। आ जाओ उधर बिटिया दे रहा है। और पीछे पीछे भी भैया उधर। ये लो इधर अरे मम्मी 2 मिनट से ले लो। देखो दे रही है। और जरा ठीक से तनी सब जिसने नया नोट दिया उसका 2 बार छुओ। और चलो चलो भैया हो गया। देखो सबके पास राम जी चलो। ये भाई भी यहाँ जाओ। कैमरा वाले भाई के पास अरे फोटो खिंचाओ यार। अरे उनकी बहनों ने दे दिया। शो खत्म होगा ना?